तो इसको हम खोलेंगे और फिर देखेंगे क्या हुआ है। तो ये देखिए फ्रेंड, मैंने खोल लिया है और यहाँ पे देख सकते हो आप, यहाँ पे इसका एक रजिस्टर जला हुआ है। ये देखिए, ये दिख रहा है आपको, ये वाला। तो इसको चेंज कर देना है। और जो एमएमवी लगी हुई है यहाँ पे नीले कलर की, वो निकाल देनी है। तब जाके चालू हो जाएगा और बैटरी भी चालू हो जाएगा। तो मैं उसको बदलता हूँ फ्रेंड। और एक तरीका है इसका चालू होने का, जो हम देख सकते हो वो जला हुआ है या नहीं। तो यहाँ पे हमको ऐसा टच करके देखना है चालू हो जाता है या नहीं। ये देखिए, ये चालू हो रहा है, मतलब ये रजिस्टर ही ख़राब है इसका।